गुड मॉर्निंग क्लास। यस्टरडे वी हैव स्टडीड अबाउट सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंसेस। ओके, सो टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंसेस। सबसे पहले आप डायग्राम देख लें। R1, R2 एंड R3, दीज आर थ्री रेजिस्टेंसेस। इफ आई से दैट दे आर कनेक्टेड इन पैरेलल मीन्स वन एंड ऑफ ईच रेजिस्टेंस इट विल बी कनेक्टेड एट वन पॉइंट and another end of each resistance it will be connected at another point. Okay, so if one end of each resistor is connected to one point and another end of each resistor is connected to another point, then resistors are said to be in parallel combination. तो parallel देखने का यही तरीका है, सभी resistances का one end एक तरफ होगा और सभी resistances का one end another side होगा, then R1, R2 and R3 they are said to be in parallel combination. ओके, सो इन पैरेलल कॉम्बिनेशन एक चीज ध्यान रखेंगे, अगर आपने पोटेंशियल डिफरेंस V अप्लाई किया है तो A और B के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो V है। इट मींस R1 हो, R2 हो या R3 हो, सभी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस V होगा। सो पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ईच रजिस्टर इज सेम। ओके, नाउ वी हैव कनेक्टेड थ्री रजिस्टर्स R1, R2, R3 इन पैरेलल। पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड इज V and total current is I. So when they are connected in parallel, the current I will flow through the circuit. At this point you will find three branches, 1, 2, and 3. So this current I, it get divided into three parts. In one branch I1, in another branch I2, and the third branch it is I3. The distribution of current, it will depend on value of resistances R1, R2 and R3. यहाँ पर तीन पाथ हैं। अगर किसी वायर का रेजिस्टेंस कम है, से R1 is less, इसका मतलब इससे करंट इजीली पास हो सकती है, तो यहाँ पर करंट का मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा। अगर R2 की वैल्यू हाई है, इट ऑफर्स ए हाई रेजिस्टेंस, इट मींस करंट कैन नॉट इजीली पास थ्रू इट, सो इस ब्रांच से करंट कम पास होगी। ओके, सो द वैल्यू ऑफ I1, I2 and I3, it depends on value of R1, R2 and R3. If the resistance in any branch is high, the value of current will be less. If the resistance is less, the current will be high. So current I get divided into three parts. Okay, so potential difference is same, but resistance is different, so different current flow through each resistance. What is current through resistance R1? If it is I1, then Ohm's law apply करें, I is equal to voltage upon resistance, so V upon R1, I2 V upon R2 and I3 it is V upon R3. Voltage is same across each resistance because they are in parallel combination. So what is total current? I1, I2 and I3, their sum is equal to net current I. I is the total current. अब अगर मैं इन तीनों के इक्वल एक सिंगल रेजिस्टेंस को अगर मैं आरपी से रिप्रेजेंट करूं, दैट आरपी इज इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, देन अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ टोटल वोल्टेज वी इज इक्वल टू टोटल करंट आई एंड टोटल रेजिस्टेंस आरपी। सो वी इज इक्वल टू आई आरपी। सो इससे आई की वैल्यू कितनी आएगी? द टोटल करंट आई इज इक्वल टू वी अपॉन आरपी। आई की वैल्यू वी अपॉन आरपी यहां पुट करें, I1, I2, I3 यहां से पुट करें, तो आपको रिलेशन क्या मिलेगा? V upon RP is equal to V upon R1, V upon R2, V upon R3, V throughout cancel. So 1 upon RP is equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3. So this is the expression for finding net resistance when different resistors are connected in parallel combination. Okay, so can you state this expression, that reciprocal of net resistance, what is 1 upon RT? Reciprocal of net resistance is equal to sum of kiska sum? R1 ka reciprocal, R2 ka reciprocal and R3 ka reciprocal, sum of reciprocal of individual resistance. To individual resistances ka reciprocal le lein, in sabhi ko sum karein, सम करने पर आपको नेट रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल मिलेगा। ओके, सो जस्ट बाय टेकिंग एलसीएम यू कैन फाइंड आउट आरपी।
The important thing is, when we connect different resistances in parallel, the net resistance is always smaller. ये हमेशा डिक्रीज होता है. जितने रेजिस्टेंस आप कनेक्ट करते जाएंगे, सर्किट का रेजिस्टेंस उतना ही डिक्रीज होता जाएगा. सो नेट रेजिस्टेंस इन सर्किट डिक्रीजेस व्हेन वी कनेक्ट डिफरेंट रेजिस्टेंसेस इन पैरेलल. तो डिफरेंट रेजिस्टेंसेस को पैरेलल में कनेक्ट करने पर सर्किट का रेजिस्टेंस डिक्रीज होता है, क्योंकि करंट को फ्लो करने के लिए उतने ही अल्टरनेट पाथ मिल जाते हैं. ओके. थर्ड, in parallel combination net resistance rp is smaller than smallest individual value. r1 r2 or r3 mein jo bhi smallest value hai, rp ki value usse bhi small hogi. Jaise main ek example leta hu, 2 3 or 5, agar hum iska net resistance nikale to 2 3 or 5 ko agar humne parallel mein connect kiya hai to smallest value 2 hai, iska matlab net resistance ki value 2 se bhi small aayegi. नेट रेजिस्टेंस की वैल्यू 2 से भी स्मॉल होगी. सो जो स्मॉलेस्ट वैल्यू है उससे भी ये क्या होती है, स्मॉलर होती है. नाउ अगर इक्वल रेजिस्टेंसेस को कनेक्ट किया जाए, सभी रेजिस्टेंस सेम है, इफ एंड इक्वल रेजिस्टेंसेस आर कनेक्टेड इन पैरेलल, देन नेट रेजिस्टेंस 1/rp 1/r बिकॉज सभी वैल्यू सेम है. आर एलसीएम ले लें, 1 1 1 1 एन टाइम्स ऐड करें तो क्या मिलेगा, एन मिलेगा, n upon r. तो इसे rp कितना मिला, rp is equal to r upon n. 1/rp अगर n upon r है, just reciprocal ले लें, तो rp is equal to r upon n हो जाएगा. दोनों साइड को रिवर्स कर दें. नेक्स्ट आता है हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट, मींस इलेक्ट्रिक करंट के कारण हीट प्रोड्यूस होना. तो सबसे पहले तो इलेक्ट्रिक करंट के कारण हीटिंग इफेक्ट होना, इससे पहले हम स्टडी करते हैं इलेक्ट्रिक एनर्जी को. व्हाट इज एन इलेक्ट्रिक एनर्जी? इलेक्ट्रिक एनर्जी इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन ऑन अकाउंट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. इलेक्ट्रिक करंट कितना वर्क करती है उस वर्क, क्योंकि वर्क इज अनदर फॉर्म ऑफ एनर्जी. सो अमाउंट ऑफ वर्क डन बाय करंट इन एन इलेक्ट्रिक सर्किट इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक एनर्जी. तो किसी भी सर्किट में अगर इलेक्ट्रिक एनर्जी, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होती है, उस इलेक्ट्रिक एनर्जी करंट से कितना वर्क होता है, दैट वर्क डन इज इक्वल टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी. ओके. नाउ कम टू हीटिंग इफेक्ट. फॉर हीटिंग इफेक्ट फर्स्ट मोस्ट रिक्वायर्ड थिंग इज ए रेजिस्टेंस. ये रेजिस्टेंस ही डिवाइस है जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को दूसरी हीट एनर्जी में कन्वर्ट करेगा. ओके. सो रेजिस्टेंस, ए बैटरी एंड ए की. एमीटर is to measure amount of current. So I is the amount of current flowing through this resistance. Resistance current ko oppose karega. To obviously current ko flow karne mein kuch work karna padega aur yahi work done heat ki form mein convert hoga. So when electric current passes through a conductor having high resistance, then some work has to be done in flowing charges through conductor. तो अगर ये हाई रेजिस्टेंस है तो चार्जेस के फ्लो को ये अपोज करेगा, फिर भी आप फ्लो करना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, यू हैव टू डू वर्क. और ये जो वर्क है, दिस अमाउंट ऑफ वर्क डन अपीयर्स एज हीट एनर्जी अक्रॉस रेजिस्टर. यही अमाउंट ऑफ वर्क डन इस रेजिस्टर के अक्रॉस हीट की फॉर्म में प्रोड्यूस होता है. ओके. तो इलेक्ट्रिक एनर्जी का हीट एनर्जी में जो कन्वर्जन है, दिस इफेक्ट इज कॉल्ड हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट और जूल्स हीटिंग. इसको हम हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट बोलते हैं या जूल्स हीटिंग बोलते हैं. अब हम फार्मूला फाइंड करते हैं. सर्किट में जो रेजिस्टेंस है दैट इज आर, पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड इज वी, नेट करंट फ्लोइंग इन सर्किट इज आई. नाउ सपोज क्यू चार्ज फ्लो थ्रू कंडक्टर इन टाइम टी. चार्ज फ्लो कर रहा है टी टाइम में, क्यू चार्ज फ्लो करता है, देन अमाउंट ऑफ करंट आई इज इक्वल टू क्यू अपॉन टी. So from this expression find out value of Q. Q is equal to I into T. This is equation number 1. Now, अब इस Q charge को flow करने में work कितना करना पड़ा? If amount of work done in carrying charge Q from one end of conductor to another end, ये देखिए, इस end से इस end तक लाने में suppose हमने W work किया, तो बताएं potential difference की definition, V is equal to W upon Q. ओके. तो W इज इक्वल टू क्या हो गया, V इंटू क्यू. अब V की वैल्यू कितनी है, सॉरी Q की वैल्यू कितनी है,
I into T. So amount of work done is equal to V I T. तो ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है दैट अमाउंट ऑफ वर्क डन इन मूविंग ए चार्ज क्यू फ्रॉम वन एंड टू अनदर एंड इट इज वी आई टी. ओके, नाउ आई करंट इज फ्लोइंग थ्रू रजिस्टर आर, तो ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग वी इज इक्वल टू आई आर होता है. वी की वैल्यू को यहाँ पुट कर दें तो वर्क डन इज इक्वल टू क्या हो गया, वी की जगह आई आर एंड आई टी इज एज इट इज. सो आई इंटू आई कितना हो गया, आई स्क्वायर आर टी. सो दिस इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन. This work done appears as heat across R. यही work done heat की form में appear होगा across R. So H is equal to I square RT. Okay? So this is the expression for heat. अब आप देखें heat किस किस पर depend कर रहा है. It depends on current. It depends on resistance. And it depends on time of flowing current. Current कितने time तक flow होती है. So amount of heat H, it is directly proportional to I square. I is the amount of current. Directly proportional to R. R is resistance. Directly proportional to time. Time for which current flows. कितने time तक current flow? जितने ज़्यादा time तक current flow होगी, उतनी ही ज़्यादा heat produce होगी. This relation is called Joule's law of heating, and unit of heat is joule. Energy हो, work हो और heat. Heat is also a form of energy. So, इन सभी की जो यूनिट है वो जूल है. नेक्स्ट पॉइंट इज इलेक्ट्रिक पावर. जब आप कोई भी वर्क करते हैं तो किस रेट से आपने वर्क किया है, द रेट एट विच वर्क इज डन बाय इलेक्ट्रिक करंट इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक पावर. क्योंकि इलेक्ट्रिक करंट है, इट पजेस इलेक्ट्रिक एनर्जी. अगर इलेक्ट्रिक एनर्जी है तो वर्क होगा और वर्क को करने में कुछ टाइम लगेगा. तो किस रेट से वर्क किया है, दैट वर्क द रेट ऑफ डूइंग वर्क इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक पावर. या जब भी वर्क होगा तो एनर्जी का कंजम्पशन होगा, द रेट ऑफ कंजम्पशन ऑफ इलेक्ट्रिक एनर्जी इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक पावर. तो किस रेट से इलेक्ट्रिक एनर्जी का कंजम्पशन हो रहा है, पर यूनिट टाइम में कितनी एनर्जी कंज्यूम हो रही है, दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक पावर. ओके, सो इलेक्ट्रिक पावर इज इक्वल टू वर्क और इलेक्ट्रिक एनर्जी. कुछ भी ले सकते हैं, वर्क इज अनदर फॉर्म ऑफ एनर्जी. सो वर्क और एनर्जी डिवाइडेड बाय टाइम. सो यू कैन राइट इट एज पावर इज इक्वल टू वर्क अपॉन टाइम और पावर इज इक्वल टू एनर्जी अपॉन टाइम. दोनों ही फॉर्मूला एप्लीकेबल है. ओके, तो अभी हमने फाइंड किया था वर्क का फॉर्मूला कि आई करंट फ्लो होता है रजिस्टर आर से फॉर टाइम टी. जब आप पोटेंशियल डिफरेंस वी अप्लाई करते हैं देन अमाउंट ऑफ वर्क डन वाज वी आई एंड टी. ये फॉर्मूला यहाँ पुट कर दें. सो इलेक्ट्रिक पावर पी इज इक्वल टू वर्क अपॉन टाइम. वर्क की वैल्यू कितनी है, वी आई टी. टाइम टी, टी से टी कैंसिल. सो पावर इज इक्वल टू वी इंटू आई. सो इलेक्ट्रिक पावर इज ऑलवेज इक्वल टू प्रोडक्ट ऑफ वोल्टेज एंड करंट. वोल्टेज और करंट को मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको पावर मिलेगा. ये जनरल फॉर्मूला है. कुछ स्पेसिफिक फॉर्मूला है, जैसे सीरीज में आपके करंट कॉन्स्टेंट होती है, वोल्टेज अलग अलग होता है, तो वोल्टेज को हम पुट कर सकते हैं V इज इक्वल टू आई आर. वी की जगह आई आर पुट करते हैं तो पावर का फॉर्मूला मिलेगा आई स्क्वायर आर. अब सीरीज कॉम्बिनेशन में आप इस फॉर्मूला को यूज कर सकते हैं बिकॉज आई रिमेन्स कॉन्स्टेंट. सिमिलरली पैरेलल कॉम्बिनेशन में करंट इज वेरिएबल तो आई की वैल्यू को पुट कर देते हैं V अपॉन आर. तो V से मल्टीप्लाई होकर के ये हो गया V स्क्वायर अपॉन आर. सो इन पैरेलल कॉम्बिनेशन वेयर वोल्टेज इज कॉन्स्टेंट यू कैन अप्लाई दिस फॉर्मूला. और इन जनरल वी कैन अप्लाई पावर इज इक्वल टू वी इंटू आई. हेयर यूनिट ऑफ पावर इज वाट. ओके, एंड वाट इज जूल पर सेकेंड. जूल इज यूनिट ऑफ वर्क एंड सेकेंड इज यूनिट ऑफ टाइम. ओके, बिगर यूनिट इज किलो वाट एंड किलो इज थाउजेंड. सो वन किलो वाट इज थाउजेंड वाट. अब आप बताएं अगर वोल्टेज को हम वन वोल्ट ले लें और करंट को अगर हम 1 एम्पियर ले लें देन पावर विल बी 1 वाट. सो 1 वाट की डेफिनेशन बताएं. इफ 1 एम्पियर करंट फ्लो थ्रू ए कंडक्टर व्हेन 1 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस इज अप्लाइड देन पावर इज सेड टू बी 1 वाट. 1 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करने पर 1 एम्पियर करंट फ्लो होती है तो उस केस में पोटेंशियल उस केस में पावर कितनी होगी, पावर विल बी 1 वाट. ओके,
So this is all for today. Just memorize it or revise it. And if you have any doubt, you may text me anytime. Have a good day.